आप सभी को नमस्कार मेरी तरफ से. मेरा नाम है हिमांशु त्यागी और खुशकिस्मती है या बदकिस्मती अब मैं आज शुरू करूँगा. जो मेरी कविता है उसके बारे में मैं पहले आपको थोड़ा बताना चाहूँगा. कई दफ़ा ज़िंदगी में ऐसा होता है कि हमारे करीब होता है कोई, मगर जब वो हमारे पास होता है तब हम उससे कुछ कहते नहीं हैं. जब वो चला जाता है तब लगता है कहने को बहुत कुछ था. और कभी उससे मुलाकात हो जाती है वो या बीच बाजार टकरा जाता है तब लगता है काश कह दिया होता. तो इसका शीर्षक है आओ बात करते हैं. अभी आई अभी चल दी, अभी आई अभी चल दी, थोड़ा ठहरो साथ बैठो आओ कुछ बात करते हैं. अभी आई अभी चल दी, थोड़ा ठहरो साथ बैठो आओ कुछ बात करते हैं. वो लोकल ट्रेन की सवारी को, वो होली की पिचकारी को, वो रंगों का गुलिस्तान जो साथ सजाया था, आओ वो दिन याद करते हैं. थोड़ा ठहरो साथ बैठो आओ कुछ बात करते हैं. वो मिनटों में बीते सालों को, वो सात जन्मों के ख्यालों को, वो तुम्हारे बेफिजूल से सवालों को, और वो तुम्हारे और उलझते से बालों को. आओ उन लम्हों से थोड़ी मुलाकात करते हैं, आओ कुछ बात करते हैं. वो पानी की लहरों को, वो तेरे रूठते मुस्कुराते चेहरों को, वो उन पानी की लहरों को, वो तेरे रूठते मुस्कुराते चेहरों को, वो खट्टी मीठी लड़ाई को और वो बेवजह हुई जुदाई को. आओ इन शहरों को बैठे बैठे रात करते हैं, आओ कुछ बात करते हैं. मेरी कुछ बातें जो तुम्हें परेशान करती थी, मेरी कुछ बातें जो तुम्हें परेशान करती थी, और मेरी कुछ हरकतें जो तुम्हें हैरान करती थी. तुम्हारे कुछ सवालों का मेरे पास जवाब नहीं था और तुम कहती थी मेरी आंखों में कोई ख्वाब नहीं था. तुम्हारे कुछ सवालों का मेरे पास जवाब नहीं था और तुम कहती थी मेरे पास कोई ख्वाब नहीं था. शायद वक्त के साथ ये सब भी बदल गया हो, शायद वक्त के साथ ये सब भी बदल गया हो. जो कल सही नहीं कर पाए वो आज करते हैं. बस एक दफ़ा ठहरो साथ बैठो आओ कुछ बात करते हैं. हाँ, मैं उम्मीद करता हूँ थोड़ा वक्त बचा होगा तो ये बहुत छोटी सी एक कविता कहूँगा या एक मन की भड़ास कहूँगा. जो मैं एक अभी एक सोलो ट्रिप पे गया था तो मैं पहाड़ों में गया तो इस वक्त आपको बहुत टूटे हुए पत्ते दिखते हैं, मगर मुझे लगता है उन टूटे पत्तों में कुछ जान है. तो इसका है कि टूटे पत्तों में थोड़ी जान अभी भी बाकी है, और ये आप शायद अपने आप से भी जोड़ पाएंगे उस टूटे पत्ते को. कि जिन शाखों से उंगली पकड़कर वो बड़ा हुआ था, जिन शाखों की उंगली पकड़कर वो बड़ा हुआ था, आज उन्हीं से बिछड़कर वो जमीन पर पड़ा हुआ था. किसी के पैरों से कुचलने का डर मन में पल रहा था और हवा के झोंकों से लड़ाई का सिलसिला चल रहा था. जिन शाखों के साथ बढ़ने का सपने देखे थे, जिन शाखों के साथ बढ़ने के सपने देखे थे, आज मौसमों की आड़ में बदलते अपने देखे थे. जिन शाखों के साथ बढ़ने के सपने देखे थे, आज मौसमों की आड़ में बदलते अपने देखे थे. फिर भी थोड़ी आस, फिर भी थोड़ी आस, थोड़े अरमान अभी भी बाकी हैं. उन टूटे पत्तों में थोड़ी जान अभी भी बाकी. अब बारिश की बूंदें पहले सी पड़ती नहीं हैं, अब बारिश की बूंदें पहले सी पड़ती नहीं हैं, और ओस की बूंदें भी पहली सी ठहरती नहीं हैं. ये हवाएं अब मेरे दामन को सहलाती नहीं हैं, ये हवाएं मेरे दामन को सहलाती नहीं हैं, और शाम की नरमी में झूला झुलाती नहीं हैं. पर अब मैं उन झोंकों के पर बैठकर शहर हो आऊँगा. टूट चुका है तो अब कहीं भी जा सकता है, पर अब मैं इन झोंकों पर बैठकर शहर हो आऊंगा और किसी की किताब में छुपकर अमर हो जाऊंगा. पर अब मैं उन झोंकों पर बैठकर शहर हो आऊंगा और किसी की किताब में छुपकर अमर हो जाऊंगा. अब उड़ूंगा हवाओं में और आसमान से बात करूंगा, अब उड़ूंगा हवाओं में और आसमान से बात करूंगा. अब इन मौसमों के मिजाज से बेअसर हो जाऊंगा. टूट चुका हूँ खुद में, टूट चुका हूँ खुद में, खुद में मेरा अभिमान अभी भी बाकी है. उन टूटे पत्तों में थोड़ी जान अभी भी बाकी. शुक्रिया बहुत.